एक और बुलडोज़र कार्रवाई में इस गरीब और बूढ़े शख्स का मकान इनकी आंखों के सामने ही ढेर कर दिया। ये वो आशियाना है जो इन्होंने ताउम्र तिनका तिनका जोड़ कर बनाया था, जिसे पल भर में इनकी नज़रों के सामने ज़र्रा ज़र्रा कर दिया। एक गरीब इंसान अपनी पूरी जवानी और पूरा बुढ़ापा लगा देता है एक मकान बनाने में, लेकिन पल भर में उनकी नज़रों के सामने ही उसे किस तरह से रोन दिया जाता है। इसका दर्द इनकी आंखों में देखिए, किस तरह से ये बिलक बिलक कर रो रहे हैं। अल्लाह इनकी मदद करे।